વિસ્તારમાં બે દિવસ પહેલા એક ઓગણચાલીસ વર્ષે યુવકની હત્યા કરવામાં આવી હતી સુરતના સચિન વિસ્તારમાં આવેલ શિલાલેખ એપાર્ટમેન્ટમાં ફ્લેટ નંબર બસો બે માં રવિન્દ્ર સંતોષ પાટીલ પોતાના મિત્ર સાથે રહેતા હતા તારીખ તેર ઓગસ્ટના રોજ રવિન્દ્ર હત્યા થઈ હોવાની ફરિયાદ સચિન પોલીસ મથકમાં નોંધાઈ હતી જેથી પોલીસે પોલીસે પકડવાના ચક્રો ગતિમાન કર્યા હતા આ દરમિયાન આધારે આધારે અને હ્યુમન જીતેન્દ્ર કૈલાશ રાણેની ધરપકડ કરી છે પોલીસે આરોપીની પૂછપરછ કરતા તેને જણાવ્યું કે તે અને રવિન્દ્ર બંને મિત્ર હતા અને જે દિવસે આ હત્યાની ઘટના બની તે દિવસે બંને ફ્લેટમાં સાથે હતા આ દરમિયાન રવિન્દ્ર કોઈ તેની સ્ત્રી મિત્ર સાથે જવાનો હતો અને તે ગયો હતો ત્યારબાદ રવિન્દ્ર પરત આવતા જીતેન્દ્રએ રવિન્દ્રને કહ્યું કે તારી સ્ત્રી મિત્રને અહી રૂમ પર લઈ જેથી આવ્યું પત્ની રસોડામાં જઈ રવિન્દ્રના માથા પર નો બાટલો મારી દીધો હતો આ ઉપરાંત તેના મોઢા પર પણ ઉપરા ચાપડી ઘા મારી દીધા હતા જેથી તેને ઈજાઓ પહોંચતા તેનું કરુણ મોત નીપજ્યું હતું હાલ પોલીસે આરોપીની ધરપકડ કરી કાયદેસરની કાર્યવાહી હાથ ધરી છે सूरत के सचिन पुलिस स्टेशन में शिला अपार्टमेंट में एक इन्फॉर्मेशन मिली कि उसमें रहने वाला जो आदमी है रविंद्र कुमार संतोष पाटिल ये उसकी डेथ हो गई है और रूम के अंदर ब्लड बिखरा हुआ है ऐसा पुलिस को इन्फॉर्मेशन मिला तो एफएसएल की टीम के साथ में वहाँ पे जब जाके चेक किया गया तो उसके माथे में कपाल में बहुत इंजरी हो रखी थी और पूरे रूम में ब्लड फैला हुआ था उसके बाद में सी uh, मंगवाए गए सी फुटेज देखे गए तो एक जितेंद्र कैलाश भाई राणे करके व्यक्ति है जो लेबर कॉन्ट्रैक्टर का यहाँ काम करता है और मूल रूप से खरगोन मध्य प्रदेश का रहने वाला है ये एकमात्र आदमी था जो वहाँ से बाहर निकलता हुआ सीसीटीवी फ़ुटेज में दिखाई दिया तो उस अपार्टमेंट में से तो इससे पूछताछ की गई पहले तो इधर उधर की बातें बनाता रहा कि मुझे नहीं पता है वो बाहर गया था कहीं उसका किसी लड़की से अफेयर था उसका हस्बैंड उसको मारने की धमकी दे रहा था इस तरह की बातें करके पुलिस को गुमराह किया पर जब सी के आधार पर और अलग अलग तरीके से वीडियो रिकॉर्डिंग बनाकर पूछताछ की गई फिर उस वीडियो रिकॉर्डिंग को एनालाइज़ किया गया तो बाद में ये लगभग डेढ़ दिन के पूछताछ के बाद में वो टूटा और उसने बताया कि रात को वो दोनों साथ में थे और दोनों ने नशा किया हुआ था और सुबह जब वो चार बजे के आसपास दोनों में जो आरोपी है उसकी गर्लफ्रेंड को लेके बात शुरू हुई कि उसके गर्लफ्रेंड को यहाँ बुलाओ बाद में मरण जनार जो है उसने नशे में उसकी वाइफ़ का और उसकी बेटी का नाम लिया कि अगर गर्लफ्रेंड को यहाँ नहीं बुला सकते हो तो अपनी वाइफ को और बेटी को यहाँ बुला लो इस बात पे गुस्सा होकर आरोपी ने वहाँ गैस का बाटला पड़ा हुआ था वो उठा के उसके सिर में दो तीन बार मारा और उसकी ऑन द स्पोटी डेथ हो गई उसके बाद में ये यहाँ से निकल के और अपने एक दोस्त के घर गया और फिर अपने घर चला गया तो आरोपी को अरेस्ट कर लिया गया है और बॉडी का पोस्टमार्टम करा के परिजनों को एंडोर कर दी गई है और ये एक रिटायर्ड अपने गुजरात पुलिस के रिटायर्ड पुलिस अधिकारी हैं उनका बेटा है वो अभी नासिक में इनकी फ़ैमिली नासिक में रहती है और मारण जनार की बीवी और बच्चा है वो भी नासिक में रहते हैं इसके साथ नहीं रहते सर तो आरोपी क्या करता था क्या करता था ये दोनों खाता ये लेबर सप्लाई करते थे खाते में दोनों काम करते थे और जो मरण जनार है वो आरोपी के अंडर में ही काम करता था लेबर सप्लाई